हाय गाइस, आज हम आपको मिलाएंगे अपनी छोटी सी फैमिली से। ये है करण महाराज। हाय करण। करण को सिर्फ 3 ही चीज़ें आती हैं, खाना, खाना और सिर्फ खाना। और ये प्यारी सी बच्ची है भूरी, ये बहुत ही सियानी बच्ची और ये नूरी की मम्मा है ना नूरी। और ये रहे हमारे बिंगो मास्टर, ये हमारी डब्बी मैडम। गाइस ये सारे बच्चे स्ट्रीट डॉग हैं, देखिए कितने प्यारे हैं, कितने इनोसेंट हैं। और इनकी लॉयल्टी की तो मैं आपको क्या ही मिसाल दूँ। इन बच्चों को आपसे ज़्यादा कुछ नहीं चाहिए, बस थोड़ा सा प्यार और थोड़ा सा खाना, क्योंकि भूख इनको भी लगती है गाइस, और चोट लगने पर दर्द इनको भी होता है। पर ये बेचारे बच्चे ना तो खुद से कमा के खा सकते हैं और ना ही अपनी चोट का इलाज कर सकते हैं, तो इनको हर जगह आपकी मदद की ज़रूरत होती है गाइस। तो प्लीज़ इनकी मदद कीजिए। हेल्प स्ट्रीट डॉग, फीड स्ट्रीट डॉग्स एंड लव स्ट्रीट डॉग।